साले का खोपड़ी तोड़ साले। रुको जरा, सबर करो। I got broads in Atlanta, just to lean in the family, credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. 有人， ये बड़ी अच्छी बात कही आप। पीछे देखो पीछे। ए रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। Run. साउंड इफेक्ट बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये साउंड इफेक्ट बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए और लाइक कर दीजिए एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।